और आज देखिए मैं ओपन प्लेस पे आई हूँ, तो आज करने जा रही हूँ स्नीजिंग नोज ब्लोइंग चैलेंज ओपन प्लेस। ये है पार्ट 3। देख लीजिए पूरा ओपन है स्नीजिंग के लिए। पूरा सभी का डिमांड था, सब्सक्राइबर लोग का बहुत ही ज़्यादा डिमांड आ रहा था कि स्नीजिंग वाला बनाइए, नोज़ ब्लोइंग करिए, अच्छे से करिए, ये करिए वो करिए। तो अब जैसे कि मैं ये बता देती हूँ कि मुझे ये सब वीडियो बनाना अच्छा लगता नहीं था, लेकिन फिर भी मैं ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए सिर्फ बनाया, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और लाइक सब्सक्राइब तो करते ही हैं आप लोग, तो उसको भी जारी रखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हाथ में मैंने पहले से ही पकड़ रखा है स्नीजिंग के लिए। तो आज मैं अकेले रहने वाली हूँ इस वीडियो में, मेरी बेटी नहीं, तो आज मैं अकेले ही सब काम करूँगी, ठीक है। तो सबसे पहले स्नीजिंग स्टार्ट करते हैं। 1 2 3। तो ये नाका तो हो गया अब। अब साफ करने जा रही हूँ, तो तो एक बार फिर से ट्राई करती हूँ, देख रही हूँ। पानी तो बहुत निकला नाक से। अरे नीचे से दिखाओ, नीचे से करो, नीचे से करो, नीचे बैठो, नीचे बैठ के ऊपर दिखाओ कैमरा, नीचे बैठ के ऊपर करो ना कैमरा, ऐसे। हाँ मैं देखो, आप देख सकते हैं नाक मेरा साफ हो चुका है। अच्छा नहीं लगता ये वीडियो मुझे बिल्कुल भी नहीं। लोगों की डिमांड पे बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने स्नीजिंग नोज़ ब्लोइंग ओपन प्लेस में मैंने बना दिया है वीडियो।
पता नहीं है कैसा रिएक्शन आएगा मेरे फैमिली मेम्बर लोग का, लेकिन आप लोगों का डिमांड के लिए मैंने बनाया है, तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर इसे शेयर करिएगा। और कैसा लगा है, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सुपर थैंक्स। मेरा मेंबरशिप ज़रूर ज्वाइन करिएगा, अगले वीडियो मेरी मेंबरशिप पे आएगा, तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर देखिएगा। ज़रूर से ज़रूर मेंबरशिप को ज्वाइन कर लीजिए आप सभी लोग। सभी चैलेंज वीडियो जो है सो उस पर जाएंगे, जो लोग मेरे मेंबरशिप को लेगा उसी को वीडियो दिखाई देंगे। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप लोग प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने सभी प्लेटफॉर्म पे, सभी सोशल मीडिया पे। थैंक यू, बाय बाय। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बाय बाय। तो एक बार छत का नज़ारा देख लीजिए, ये मेरे छत का ऊपर का प्लेस अच्छा लग रहा है। तो अगला वीडियो किस पे बनाएं तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिएगा। थैंक यू।